अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। आई होप बिल्कुल ठीक होंगे। और आज मैं लेके आई हूँ चिकन मंचूरियन की रेसिपी स्टार्ट करने से पहले सब्सक्राइब माय चैनल एंड लाइक माय वीडियो। और उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी और आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये मैंने चिकन लिया है, 2 ब्रेस्ट चिकन है और इसको मैंने इस तरह से काट लिया है। और इस चिकन को मैं एक बड़े बाउल में शिफ्ट करूँगी और मैं अब मैरिनेशन की चीज़ें ऐड करूँगी इसमें। ये जिंजर गार्लिक है क्रश किया हुआ, सोया सॉस ऐड करूँगी, लेमन जूस है, फ्रेश लेमन लीजिएगा, ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, ज़्यादा अच्छा चिकन जो है सॉफ्ट होता है। क्रश रेड चिलीज़ हैं और ब्लैक पेपर और वाइट पेपर है। इसके बाद मैं सॉल्ट ऐड करूँगी इसमें और कॉर्नफ्लोर ऐड करूँगी और एक मीडियम साइज़ का अंडा ऐड करूँगी। मैरिनेशन टाइम जो है तकरीबन, अगर आपको बहुत जल्दी है तो आधा घंटा और कम से कम 3 से 4 घंटे रखें तो आपका चिकन ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत अच्छा बनेगा। अब इसको अच्छी तरह से मैं मिक्स कर रही हूँ। ये देख सकते हैं 3 से 4 घंटे के बाद मैंने इसको फ्राई किया है। मैं शैलो फ्राई कर रही हूँ और 1 बाय 1 मैं चिकन ऐड करूँगी। जो फ्लेम है वो लो मीडियम फ्लेम रखी है, बहुत ज़्यादा हाई नहीं, बहुत ज़्यादा लो नहीं, क्योंकि फिर आप बहुत ओवर कुक नहीं करना ताकि चिकन ड्राई ना हो जाए। और इसको ना ज़्यादा वाइट रखना है और ना ज़्यादा ब्राउन रखना है। और आपने बहुत ज़्यादा इसका चम्मच नहीं हिलाना ताकि जो इसकी कोटिंग है वो उतर ना जाए। और अब ये देखिए कि मैं इस तरह से इसको निकाल रही हूँ। मीडियम कलर आया है इसमें। और अब मैंने एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो निकाल दिया है। जस्ट थोड़ा सा ऑयल जो पैन में रह गया है उसी ऑयल में मैं बनाऊंगी। मैंने गार्लिक डाला है क्रश किया हुआ। इसको 1 से 2 मिनट सौते कर लूँगी। देन मैं शिमला मिर्च ऐड करूँगी इसमें। इसको भी 1 से 2 मिनट भूनने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी अनियंस। और मैं इसमें ऐड करूँगी चिली गार्लिक सॉस, मैंने ऐड की है इसमें। आप सिंपल सॉस भी ऐड कर सकते हैं। मेरे पास यही थी तो मैंने यही ऐड की है। इसको भी 2 से 3 मिनट आप रखें और इसके बाद मैं शुगर ऐड करूँगी। शुगर आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। कुछ लोगों को ज़्यादा मीठा पसंद है तो वो कुछ ज़्यादा रखते हैं स्वीट। आप अपने हिसाब से रख सकते हैं मीठा और चीनी डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने किनोर की चिकन क्यूब ऐड की है इसमें। और मैंने ब्लैक पेपर ऐड की है इसमें।
जो फ्लेम है वो लो मीडियम फ्लेम पे मैं रखा हुआ है इसको, और बहुत ज़्यादा हाई और बहुत ज़्यादा लो नहीं रखनी है आपने। इसमें जो मैंने पानी ऐड किया वाइट इसलिए है कि जो चिकन, जिस बाउल में मैंने चिकन ऐड किया था, चिकन मैरिनेट किया था, उसी बाउल में मैंने पानी डाल के फिर वही पानी मैंने इसमें ऐड किया है, इसीलिए जो पानी है वो वाइट है। और आहिस्ता आहिस्ता ये पकेगा और इसका कलर खुद बहुत मज़ीद रेड हो जाएगा। इसमें फूड कलर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें मैंने सॉल्ट ऐड किया है और इसको अब पकाना है इसको अच्छे तरीके से। इसमें मैंने क्रश रेड चिलीज ऐड की हैं, ये ऑप्शनल है, अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी नहीं पसंद तो आप ना ऐड कीजिएगा। अब मैंने चिकन ऐड किया है। चिकन ऐड करने के 1-2 मिनट बाद आपने अपने स्पाइसेस चेक कर लेने हैं। आपको अगर शुगर या सॉल्ट या आपको जो चिलीज़ है वो कम लगती है तो आप कॉर्नफ्लोर डालने से पहले ऐड कर लीजिए। अब मैंने कॉर्नफ्लोर डाला है। कॉर्नफ्लोर जो है वो मैंने थोड़ा सा अपना जो ग्रेवी है वो मैंने थिन रखी है। मुझे लाइट ग्रेवी पसंद है, कुछ लोगों को थिक ग्रेवी पसंद है, तो वो ज़्यादा कॉर्नफ्लोर ऐड कर सकते हैं। आहिस्ता आहिस्ता आपने कॉर्नफ्लोर ऐड करना है, जितनी थिकनेस आपको पसंद होगी उतना ही कॉर्नफ्लोर ऐड कीजिएगा, एक्स्ट्रा कॉर्नफ्लोर या ऐड ना कीजिएगा। इसके बाद मैंने वाइट तिल ऐड किए हैं जस्ट फॉर गार्निशिंग, और इसके बाद मैंने ग्रीन अनियन का ग्रीन पार्ट ऐड किया है। अब रेडी है ये, मैं उसको सर्व करूँगी। ये देख सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी तो दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।